थोड़ा बड़े को बोलते रहिए। जितने भी बैग करेंगे यहाँ पे दिखेगा। अभी स्टार्टिंग में ठीक चल रहा था। कितनी आई? कितनी आई? 18 और ये 17.9। लेकिन ये आपकी जो गलतियाँ, ये देखिए, जैसे मैं जूम करूँ, इसमें जो आपकी एक्यूरेसी है वो कितनी आई है? 74 और 75। यानी कि आपकी गलतियां होने से ये आपकी स्पीड जो है 17 से डायरेक्ट जो है 13.4 आ गया। ये 18.5 से डायरेक्ट जो है 14 की आ गई है। यानी ऊपर वाला क्या होता है? ऊपर वाला आपका स्ट्रोक्स होता है, यानी जैसे 5 की स्ट्रोक होता है, यानी 5 बटन को आपने प्रेस किया तो एक वर्ड हो गया। बट नीचे वाला क्या होता है? स्पेस होता है, यानी ब्लैंक स्पेस के बाद ये स्पेस लेता है। ठीक है, तो UP SSS आपका ऊपर वाला मांगता है स्पेस, ब्लैंक स्पेस नहीं मांगता है, 5 की स्ट्रोक्स मांगते हैं। ठीक है, हाँ, तो थोड़ा सा और गलतियों में सुधार आई है। स्पीड आपकी 17-18 की डायरेक्ट आ गई है।